जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ कोटला अरब अली खान सिविल हॉस्पिटल में। यहाँ पे एक निजी हॉस्पिटल से बच्ची की ट्रीटमेंट हुई है जिससे बच्ची की जान चली गई है। आइए मेरे साथ मौजूद हैं उसके लवाहिकीन, उनसे जानते हैं कि ये हादसा इनके साथ कैसे पेश आया। बच्चे वाला मामला है, मैं जी ट्यूशन पढ़न जाती थोड़ी जी खांसी सी, अब जे डॉक्टर मतलब ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਟੀਕਾ ਲਾਇਆ, ਫੌਰੀ ਬੱਚੇ ਉੱਤੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤੇ ਸਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆ ਡਾਕਟਰ ਅਮਜਦ ਦੀ ਕਲੀਨਿਕ ਤੇ सामने देख लो। ਤੇ ਉੱਥੇ ਬੱਚੀ ਬਿਮਾਰ ਆਈ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਖਾਂਸੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਖਾਂਸੀ ਉਹ ਦੱਸਣੇ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਟੀਕਾ ਲਿਖਿਆ, ਲਿਖ ਕੇ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਕੰਪਾਊਂਡਰ ਨੇ ਲਾਇਆ, ਸੁੱਕਾ ਲਾਇਆ, ਜ਼ਹਿਰ ਦਾ ਲਾਇਆ, ਕਿਹੜਾ ਲਾਇਆ। ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਬੱਚੀ ਸਾਡੀ ਤੜਫਣ ਡਰ ਪਈ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੜਫਣ ਡਰ ਪਈ ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬੱਚੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਤੜਫਦੀ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੈ, ਉਲਟੀ ਵੀ ਬੱਚੀ ਨੇ ਆਈ ਹੈ। ਆਂਦਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਵੋ ਬੱਚੀ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਜਾਵੋ, दौड़ो, ये मसला नहीं थे जी ना खत्म, ऑक्सीजन नहीं है। उस टाइम अस आख्या इस तरह से नहीं है, उत्थे ही बच्ची की डेथ हो गई है, संच खुद कढ़िया बाहर करो, तोड़ सन घर छड़ के आया वा, अगे पीछे ना जान। असी फिर उत्थों चुक के जबरदस्ती हस्पताल पहुंचे। हस्पताल आके इत्थे चेकअप कराई, उन्हें क्या बच्ची तो मर गई है, काफी देर दी मर गई, तुसी अगर 15-20 मिनट या आधा घंटा पहला लैंदे तो हो सकता असी कोशिश करते बच्ची बच जाती। लेकिन असी गरीब आदमी हाँ, साडे नाल बहुत ज्यादा जुल्म हो गया। बिल्कुल बच्ची साडी ठीक ठाक पढ़दी ट्यूशन जाने वाली आई ते असी दवाई लैन आए। साडे नाल बहुत ज्यादती हुई है, गरीब आदमी हाँ, साडे नाल अच्छा कोई अमजद डॉक्टर अमजद ने ज्यादती की है, साडे नाल कोई अच्छा सलूक किया जाए, कोई साडी सुनी जाए, कोई नहीं सुनी नहीं साडी रही, परचा साडा कटीता जाए। गरीब आदमी हाँ, मेहरबानी करके साडी हेल्प की जाए। ਉਹਨੇ डॉक्टर आख्या जी चौके नूं घर लै जाओ, ठीक है बच्ची मर गई सी, बिल्कुल खत्म हो गई है, साडे हाथ बढ़ांदा है। असां क्या बच्ची तंदुरुस्त असां लियांदी है तुहाडे कोल, लिहाजा के तुसी असी बिल्कुल ठीक है, बच्ची ने खांसी है, बच्ची बिल्कुल तंदुरुस्त है, थोड़ी सी खांसी हो, सुक्का टीका लाया, कंपाउंडर को टीका लवा के बच्ची की डेथ करा दी है, ठीक है। उस टाइम सन धक्के दे के बाहर उस कट दिता है, ठीक है। असी हस्पताल लैके दौड़ के आए, हस्पताल वाले आके चेक किया, चेक करके उन्होंने रिपोर्ट बनाई, उन्होंने आख्या बच्ची तो खत्म हो गई है, तुसी अगर पहला लैके आंदे तो हो सकता असी कोशिश करते, अल्लाह ताला बचा दिंदा, लेकिन हुण इहदा कोई हल नहीं। लिहाजा कि असी गरीब आदमी हाँ, कोटले तो बोल रहे हैं, साडे नाल इंसाफ किया जाए, बराया मेहरबानी, बहुत गरीब आदमी है, साडी कोई सुन नहीं रहा, साडे नाल इंसाफ किया जाए। जी नाजरीन, आपने सुना, ये मुतासरीन है, इनका कहना है कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारी बच्ची को हमारे हाथों में डॉक्टर ने कत्ल कर दिया है, तो हम चाहते हैं कि उसके साथ कार्रवाई हो, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। जफर इकबाल, 7 न्यूज़, कोटला अरब अली खान।